Wiggly Tales time. सतरंगी वन में भोर खिली थी और पक्षियों की चहचहाहट गूंज रही थी। सब में कौतूहल था, आज कोई खास बात होने वाली थी। वहीं एक सुंदर नीलकंठ टहनी पर बैठा सोच रहा था। कथावाचक कहता है, नीलू के गले की नीली चमक सबका मन मोह लेती थी। नीलू मन में बोला, काश मैं इस जंगल का राजा बन जाऊं, सब मुझे सलाम करे। और उसकी आंखें सपनों से भर गई। पास ही गौरैया गौरी फुदकी और हंसकर बोली, सपने अच्छे हैं नीलू, पर राजा बनना आसान नहीं। तभी दूर से ढोल सी आवाज आई। सब पक्षी इकट्ठा हुए। कथावाचक, आज नया वर्षा राजा चुना जाएगा क्योंकि पुराना नेता बूढ़ा हो चुका था। उल्लू बाबा ने घोषणा की, जो बादलों को बुला सकेगा वही वर्षा राजा बनेगा। सबकी प्यास बुझाना राजा का पहला काम है। मोर ने पंख फैलाए और बोला, मैं नाचूंगा, बादल खुद आ जाएंगे। पर आसमान बिल्कुल साफ रहा। कौवा काव काव करता बोला, मेरी आवाज पर बरसात हंसती है। पर धूप और तेज हो गई। सब मुस्कुराए। नीलू घबराकर फुसफुसाया, मैं कैसे करूं? मैं तो बस सुंदर हूँ। उसकी दिल में एक छोटी सी चाह और बड़ी सी चिंता थी। पास ही मैना मिन्नी आई और बोली, नीलू, अगर थोड़ा सा जादू दिखे तो सब मान लेंगे। बादल बुलाने का नाटक कर लेते हैं। नीलू चौंका, नाटक? ये तो झूठ होगा। मिन्नी ने धीरे कहा, कभी कभी झटका देना पड़ता है, फिर देखना सब ठीक हो जाएगा। नीलू के मन में दुविधा थी, पर ताज का मोह भारी। उसने अनमने मन से कहा, ठीक है, बस एक बार। मिन्नी ने ताड़ के बड़े पत्ते जुटाए और बोली, इससे हम बादल जैसी गर्जना कराएंगे। धम धम। उन्होंने गीली पत्तियां इकट्ठी की। मिन्नी ने कहा, थोड़ा धुआं हो जाए तो धुंध जैसा लगेगा, सबको बादल समझ आएगा। रात भर दोनों रिहर्सल करते रहे। मिन्नी पत्ता पीटती, नीलू गर्व से बोलने का अभ्यास करता। आओ बादल मेरे मित्र। सवेरा हुआ। चौक पर सब पक्षी जमा हुए। उल्लू बाबा ने फिर कहा, आज जो सच्चा साबित होगा वही राजा कहलाएगा। मोर ने नाचा, पंख थरथराए। सब ताली बजाते रहे, पर आसमान लगातार मुस्कुराता रहा। एक बादल भी नहीं। कौवे की टोली जोर से बोली, काऊ तूफान। पर केवल हवा की हल्की लहर आई। बच्चे खिलखिलाए। गौरी ने नीलू से पूछा, तुम तैयार हो? नीलू निगल गया और बोला, हाँ, बस अब मेरी बारी। नीलू आगे बढ़ा। उसने गर्दन ऊंची की और गूंजती आवाज में बोला, आसमान मेरे साथ है, अभी बादल आएगा। तभी झाड़ियों के पीछे से मिन्नी ने ताड़ पत्ती जोर से पीटी। धाम धड़ाम। भीड़ ने दंग होकर कहा, ओ गरज। बच्चों, मजा आ रहा है ना? और हाँ, अगर तुम भी सच्चाई के दोस्त हो तो लाइक दबाओ और सब्सक्राइब कर लो ताकि ऐसी कहानियाँ मिलती रहें। गीली पत्तियाँ सुलग उठी। हल्का धुआं हवा में उठा। बच्चे उछलकर बोले, देखो धुंध, बादल आ रहे हैं। नीलू ने छाती फुलाकर कहा, मेरी पुकार पर बादल दौड़ पड़े हैं। और अंदर ही अंदर उसके हाथ कांप रहे थे। संयोग से दूर कहीं एक छोटा सा बादल दिखा। भीड़ ने मान लिया, ये तो चमत्कार है। उल्लू बाबा ने घास की माला उसके सिर पर रखी और बोले, आज से नीलू हमारा वर्षा राजा है। नीलू ने मुस्कुराकर कहा, कल सुबह तक झमाझम बरसेगा, आपको मेरी कसम। सब खुशी से चहके। राजा बनते ही नीलू ने हंसकर कहा, और हाँ, आज से पंख कर दो फड़फड़ाहट रोज। सब हंसे, पर कुछ असहज थे। गौरी ने धीरे से पूछा, सच में कल बारिश आएगी ना? नीलू ने नजरें चुराकर कहा, हाँ हाँ बिल्कुल। रात ढली, सुबह आई। सूरज तपा, बादल गायब। चूजे चू चू कर पानी मांगते रहे। कौवे बोले, राजा जी वादा। नीलू ने झेप कर कहा, शाम तक निश्चित, बस हवा उल्टी चल रही है। कथावाचक, दोपहर चढ़ी, प्यास बढ़ी, सबकी आशा सूखने लगी। नीलू बेचैन होकर मिन्नी को ढूंढने लगा। नीलू फुसफुसाया, आज जोर से बजाना पड़ेगा। मिन्नी घबराकर बोली, पर झूठ अब भारी हो रहा है। नीलू तुनक कर बोला, बस एक दिन और, फिर सच्चा बादल आ जाएगा। उसका दिल डर से धक धक कर रहा था। ये बातें सुनकर गौरी चौंकी। उसे समझ आ गया कि गरज धुंध सब नाटक है। उसकी आंखें भर आई। गौरी ने उल्लू बाबा से कहा, बाबा लगता है कोई चाल है, क्या आप जांचेंगे? उल्लू ने सिर हिलाया, धैर्य रखो। तीसरे दिन नीलू ने सभा बुलाई। आज तो आंधी तूफान आएगा। भीड़ फिर उम्मीद लेकर बैठ गई। मिन्नी ने ताड़ पत्ती उठाई। अचानक तेज हवा चली, पत्ते हाथ से छूटे और झाड़ियों का पर्दा हट गया। सबने देखा ताड़ का पत्ता, सुलगती पत्तियां और मिन्नी का सबकपाया चेहरा। एक पल को पूरा जंगल जड़ हो गया। सन्नाटा छा गया। चूजे रोना भूल गए।
नीलू की सांस अटक गई। नकली राजा का सच सामने था। उल्लू बाबा धीरे बोले, बेटा नीलू, सच बताओ, ये बादल तुम्हारे थे या नाटक? उनकी आवाज में कठोरता नहीं, करुणा थी। नीलू कांपते हुए बोला, मैंने झूठ बोला, मुझे ताज चाहिए था। मिन्नी ने मदद की, माफ कर दो। भीड़ से आह निकली। गौरी ने आंसू पोंछे और कहा, झूठ ने हमारी उम्मीदें जलाई, हम प्यासे हैं नीलू। नीलू ने गर्दन झुका दी, मुझे शर्म है, मैं नाटक बंद करता हूँ, दंड दो, पर मुझे सुधारने का मौका भी दो। उसने खुद ही माला उतारी और जमीन पर रख दी। बोला, आज से मैं राजा नहीं, आप सबका सेवक हूँ। नीलू ने सुझाव दिया, चलो नन्हे नन्हे जलकुंड बनाते हैं। पत्थर हटाए, मिट्टी खोदे, जब तक बादल सच में ना आए। एक पल चुप्पी रही, फिर कौआ बोला, गलती मानना बड़ी बात है, चलो साथ दे। और उसने चोंच से मिट्टी उठाई। गौरी, मिन्नी, बुलबुल सब जुट गए कथावाचक। छोटे छोटे पंजों से गड्ढे बनते गए। संघर्ष में भी उम्मीद खिली। नीलू सबसे आगे मेहनत करता रहा। बोला, आज का पसीना कल की ठंडी हवा बनेगा। सब मुस्कुरा उठे। धरती ने उनका जज्बा देखा। एक गड्ढे में हल्की नमी उभरी। चूजों ने खुश होकर चू चू की। दूर से पहली ठंडी लहर आई। पत्तों ने फुसफुसाकर कहा, अब हम खुद आ रहे हैं। आसमान में धूसर रेखा उभरी। पहली बूंद टपकी। नीलू ने हथेली सी पंख फैलाकर पकड़ी और बोला, ये सच्ची है, मेहनत की बरसात। बारिश झर झर होने लगी। उल्लू बागा मुस्कुराए, देखो बच्चों, सच और परिश्रम की जीत हुई। नीलू ने सबके सामने कहा, आज के बाद मैं सेवा से राज करूंगा। राजा न सही, पर सबसे पहले काम करूंगा। बच्चों, तुम्हें क्या सीख मिली? नीचे बताना। एंड याद रहे, लाइक और सब्सक्राइब करके घंटी दबाओ ताकि ऐसी कहानियां मिलती रहें। चूजे जलकुंड से पानी पीते हुए हंसे। गौरी बोली, अब ये हमारे मेहनत का मीठा पानी है। नीलू ने एक चूजे पर पत्ते का छतर रखा और बोला, अब तुम्हें ठंड नहीं लगेगी छोटे दोस्त। मिन्नी आगे आई। नीलू, मैं भी दोषी हूँ, माफी चाहती हूँ। नीलू बोला, हम दोनों ने सीख ली, अब सच्चाई ही हमारी ताकत। उल्लू बाबा ने समापन कहा, नेतृत्व सेवा है और झूठ से मिली सफलता क्षणिक, पर सच की चमक स्थायी होती है। जंगल गुनगुनाया, सच बोलो, नेक बनो। और नीलू मुस्कुराकर बोला, बच्चों याद रखना, सच्चाई से ही असली राज मिलता है। रात ढल रही थी और पूर्वा आंगन में आंखें चमकाते हुए बोली, जुगनू तुम कहाँ हो? पर आसमान जैसे चुप था। कभी हर शाम चमकने वाले दोस्त आज गुम थे और पूर्वा का गोल सा चेहरा चिंता से ढल गया। वो धीरे से दादी वाला गीत गुनगुनाती रही, टिम टिम रोशनी आओ, पर हवा भी थम सी गई। तभी झुरमुट की तरफ एक हल्की सी टिमटिमाहट हुई, जैसे कोई कानों में फुसफुसा रहा हो। पूर्वा आगे बढ़ी और बोली, कौन? एक कमजोर सी आवाज आई, मैं, टीनी, आखिरी जुगनू। टीनी की रोशनी बुझ बुझ कर कह रही थी, हम सब कैद हैं कांच की दुनिया में। पूर्वा की आंखें फैल गई। कांच की दुनिया? किसने? टीनी फुसफुसाया, एक लालची इंसान ने। पूर्वा ने मुट्ठी भींची, मैं तुम्हें घर ले जाऊंगी। टीनी की लौ थोड़ी सी तेज हो गई। वो दोनों पुराने बरगद की ओर बढ़े, जहाँ से दूर बाजार की चमक दिख रही थी। टीनी बोला, यही रास्ता है, वहाँ उसकी चमकती दुकान है जहाँ रोशनी बिकती है। पूर्वा का दिल धक धक करने लगा, पर होंठों पर मुस्कान, डरो मत, मैं हूँ ना। वो एक कोने में पहुँची और आवाज आई, आओ आओ देखो कांच की दुनिया। चमकू लाल गरजा। उस आदमी की आंखें सिक्कों जैसी चमकती थी और वो खुशी बेच रहा था। पूर्वा ने धीरे से पूछा, अंकल मेरे जुगनू अंदर है? चमकू हंसा, अब ये मेरे हैं। टीनी की लॉक कांपी। वो पूर्वा के कानों में बोला, वो जादुई कांच है, बाहर की राह भूल जाती है रोशनी। पूर्वा बोली, लेकिन रोशनी बांधी नहीं जाती। चमकू लाल ने तुनक कर कहा, मैं बांध चुका। पूर्वा ने सांस भरी, यदि मैं तुम्हें और चमक दिखाऊं तो? वो चौंका। चमकू लाल बोला, और चमक? पैसे दोगी? पूर्वा ने सिर हिलाया, दिल दोगे? वो मुस्कुराकर आगे झुकी, एक सौदा, स्वतंत्र रोशनी, मुफ्त खुशी। वो हंसी उड़ाकर बोला, हटो। पूर्वा ने कांच की दुनिया के पास कान लगाया। अंदर से हल्की हल्की सिसकियां आती थी। टीनी फुसफुसाया, हम गीत पर जवाब देते हैं, पर यहाँ गीत खो जाता है। पूर्वा ने नर्म सुर छेड़ा, टिमटिम दिल की धुन। अंदर कोई टिमटिमाया, जैसे उम्मीद जागी। चमको खींच कर बोला, बंद करो ये सब। पूर्वा मुस्कुराई,
रोशनी को आवाज चाहिए। और हाँ दोस्तों, अगर तुम्हें पूर्वा की हिम्मत पसंद आ रही है तो झट से सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो टिनी उदास हो जाएगा। पूर्वा ने कांच पर उंगलियों से ताल बजाई। धप धप टिन टिन एक लय बनी। अंदर की जुगनू उसी लय पर झिलमिलाए जैसे अंधेरे में कोई नक्शा बन रहा हो। टिनी ने कहा, वे तुम्हारी धुन पहचान रहे हैं। पूर्वा का चेहरा खिल उठा। चमकूलाल घबरा गया। ये क्या तमाशा? पूर्वा बोली, ये घर का रास्ता है। वो फुसफुसाई, सारे जुगनू अपने अपने दिल की धड़कन सुनो, साथ साथ चमको। अंदर की रोशनी एक तीर का आकार बनाकर कांच के छोटे दरवाजे की ओर इशारा करने लगी। पूर्वा चौंकी। यही कुंडी है, टिनी बोला, पर ताला सिक्के से खुलता है। चमकूलाल ने जेब थपथपाई। हाँ, मेरा सिक्का चाबी, पर क्यों खोलूं? पूर्वा ने नरमी से कहा, क्योंकि जब रोशनी उड़ती है, खुशियाँ लौटती हैं और लोग तुम्हारी दादी की तरह तुम्हारा धन्यवाद करेंगे। वो चौंका। तुम्हें मेरी दादी के बारे में कैसे? पूर्वा बोली, तुम भी कभी कहानी सुनते थे ना? एक पल को चमकू की आंखें भीग सी गईं। पुरानी यादें झिरमिलाई, लेकिन लालच ने उसे खींचा। नहीं, रोशनी बिकती है। तभी अंदर की चमक धीमी पड़ने लगी। ग्राहक बच्चे बोले, अंकल, रोशनी तो बुझ रही है। वो घबराकर बोला, अरे! पूर्वा ने कहा, देखा, कैद में लौ कमजोर होती है, खुली हवा में वो नाचती है। वो बोली, तुम चाहो तो रोशनी के रक्षक बन सकते हो, बेचने वाले नहीं, बांटने वाले। चमकू के होंठ कांपे। रक्षक? पूर्वा मुस्कुराई। हाँ, बच्चों को बिना कैद सिखाओ रोशनी क्या है। भीड़ में से एक बच्चा बोला, अंकल, हम सीखना चाहेंगे। उसके मन की दीवारें कर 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 पिघलने लगी। चमकू ने सिक्का चाबी देखा, फिर पूर्वा की आंखें, और धीरे से बोला, ठीक है, आजाद करते हैं। उसने ताला घुमाया। टिक! कांच की दुनिया का दरवाजा सांस ले उठा। जुगनू एक साथ फुर्र हुए, गोल गोल घूमे जैसे आकाश में सितारे जुगलबंदी कर रहे हों। टिनी ने उछलकर पूर्वा के गाल के पास घूमते हुए कहा, धन्यवाद छोटी दोस्त। चमकूलाल की नाक पर एक जुगनू बैठ गया। वो हंस पड़ा। अरे गुदगुदी, सब खिलखिला दिए। पूर्वा ने बच्चों से कहा, जानते हो जुगनू क्यों चमकते हैं? उनके शरीर में खास रस हवा से मिलकर उजाला बनाता है। वो बोली, उन्हें खुली हवा चाहिए, तभी उनकी रोशनी सच्ची रहती है, बोतल में नहीं। चमकू ने सिर हिलाया। आज से कोई कैद नहीं, मैं रोशनी का रक्षक बनूंगा। और बच्चों, अगर तुम्हें भी आज की रोशनी और सीख पसंद आई है तो लाइक करो और सब्सक्राइब करके घंटी बजाओ, ताकि अगली चमकदार कहानी ना छूटे। चमकू ने सारे कांच लौटाए और उनसे सुंदर पवन झुनझुने बना दिए। रात को बरगद के नीचे जुगनू नाचे और पूरा गांव तारे पहनकर मुस्कुराने लगा। टिनी ने फुसफुसाया, पूर्वा, अब हमारा घर यही है, खुले आसमान में। पूर्वा ने हाथ फैलाए। जाओ, जितना चमकना है चमको, हम हैं तुम्हारे दोस्त। घर लौटकर वो दादी से लिपट गई। दादी, आज रोशनी को आजादी मिली। दादी बोली, और तुम्हें समझ। बच्चों, याद रखना, जो बांटा जाए वो बढ़ता है, लालच अंधेरा करता है और दया हर दिल में रोशनी जला देती है। सुबह का जंगल जागा, पत्तों पर ओस चमकी। तभी हाथी धम धम चला, सब रास्ते हिल गए। मैं सबसे ताकतवर हूँ, वो घमंड से बोला। टहनियाँ डोली, घोंसले हिले, जानवर घबराकर छुप गए। झाड़ी पीछे नन्हा खरगोश झांका, आंखों में चिंता। वो बोला, ओह, मेरा बिल टूट जाएगा। उसने ठाना, बात करूं मगर प्यार से। खरगोश फुर्ती से कूदा, हाथी के आगे पहुंचा, हाथ जोड़कर बोला, नमस्ते बड़े भैया। हाथी हंसा, हट नन्हे, रास्ता दे। खरगोश बोला, रुको, जरा मेरी बात सुनो। वो गर्जा, समय नहीं, मुझे नदी पहुंचना है। खरगोश ने सोचा, ताकत का घमंड बुद्धि से टूटे। उसने ऊपर दिखाया, देखो बच्चे गिर सकते हैं। हाथी रुका, बोला, ठीक, ध्यान रखने की कोशिश करूंगा। पर कदम भारी पड़े, टहनी टूटी, अंडे डोले। खरगोश पत्ते बिछाकर बोला, चिंता मत करो बच्चों। हाथी चौंका, इतना छोटा, इतना समझदार। खरगोश बोला, चलो खेलें। ताकत बनाम अकिल, जो जीतेगा दूसरा उसकी बात मानेगा। हाथी मुस्कुराया, चुनौती स्वीकार नन्हे उस्ताद। नियम, नदी तक पहुंचना, किसी को नुकसान नहीं। खरगोश गिना, 3, 2, 1, चले, और कूदा। हाथी धड़ाम धड़ाम भागा, कीचड़ उछला, बिल भर गए। खरगोश चिल्लाया, रुको, कीड़ों का घर डूबेगा। हाथी ठिठका, छोटे छेदों में पानी भरता देखा। और दोस्तों, मजा आ रहा? लाइक सब्सक्राइब अभी करो। उसने कहा, पत्थरों पर हल्के हल्के चलो। वो फुदका, टिक
टिक पत्थर पर नाचता गया। हाथी चढ़ा, पत्थर धसे, चुपाक पानी उछला। खरगोश बोला, एक एक पैर टिका कर रखो। वो धीरे धीरे चला, पानी कम छिटका। आगे बांस का गलियारा, कच्चा मगर सुरक्षित रास्ता। हाथी धक्का दे बैठा, कड़क, बांस टूटे कुछ। बंदर खिलखिलाया, दिमाग लगाओ, बल छोड़ो। हाथी बोला, ठीक, बताओ कैसे निकलूं? सूंड उठाओ, वजन बांटो, हवा बनने दो। वो हल्का हुआ, बांस झुके पर टिके रहे। पक्षी बोले, वाह, अब सीख रहे हो तुम। चींटी पहाड़ी सामने, नन्हा शहर, व्यस्त मजदूर, इसे बचाओ वरना परिवार मिट जाएगा। हाथी ठहरा, कदम मोड़ा, दूसरा रास्ता चुना। अब नदी की सरसराहट, हवा ठंडी, जल चंचल, बीच में भंवर छुपा, शांत दिखे, भीतर तेज। हाथी बढ़ा, पानी घूमने लगा, डगमगाया, रुको, बेले जोड़ो, रस्सी बनाते हैं। बंदर बांधे, हिरन खींचे, पक्षी गांठे दिखाएं। खरगोश बोला, धुन पकड़ो, 1 2 खींचो। हाथी बोला, मैं साथ दूंगा, धीरे चलूंगा। रस्सी तनी, भंवर हारा, हाथी बाहर आया। वो थमा, बोला, नन्हे, तुम मेरे गुरु। खरगोश हंसा, गुरु नहीं, दोस्त और बुद्धि। हाथी घूम घूम कर बोला, सबको हुई परेशानी माफ। उसने टूटी पहनियां संवारी, पत्ते वापस लगाए, बिलों के पास मिट्टी जमाई, पानी दूर मोड़ा। खरगोश बोला, पेड़ लगाओ। हाथी ने रोक दिया। दोस्तों, सीख मिली? लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करो। आवाज गूंजी, बल नहीं, बुद्धि सबसे बड़ी चीज है। हाथी बोला, अब मैं सोच कर कदम रखूंगा। खरगोश कूदा, चले दोस्त, नदी किनारे खेले। सुबह की चरागाह में भेड़ गौरी मुस्कुराती चढ़ती। पास ही में मेमना टिंकू उछलता कूदता माँ को पुकारता। हवा हल्की, घास भीगी, दिलों में शांति बसती। झाड़ियों के पीछे एक काला सांप चुपके देखता। उसकी आंखों में भूख, मन में चालाकी पलती। सांप सोचा, वादा करके मेमने तक पहुंचूंगा। वह रेंगता आया, मीठी आवाज में धीरे बोला, गौरी दीदी, मैं तुम्हारी रखवाली करूंगा, डरना मत। गौरी चौंकी, फिर विनम्र बोली, क्यों करोगे? सांप मुस्कुराया, दुश्मन भागेंगे, बस मुझे भरोसा दो। पास के पेड़ पर तोता मिट्ठू सब सुन रहा था। कौवा बोला, गौरी सावधान रहना, ये चालाक है। गौरी ने सोचा, सबकी बात सुनकर निर्णय लूंगी। टिंकू कान हिलाकर बोला, माँ, मुझे डर लग रहा। गौरी ने स्नेह से कहा, हम सच पहचानेंगे बेटा। सांप ने नए वादे का मीठा जाल फैलाया। रात में मैं पहरा दूंगा, कोई पास नहीं आएगा। तोता मिट्ठू फुसफुसाया, पर इसका दिल कुटिल लगता है। गौरी बोली, पहले मदद दिखाओ, फिर भरोसा मिलेगा। सांप ने लोमड़ी को दूर भगाकर चतुराई पेश की। टिंकू खुश हुआ, वाह, ये सच में मददगार है। गौरी सोचती रही, मगर वादा कितना सच्चा होगा। बच्चों, कहानी पसंद आए तो सदस्य बनो, घंटी दबाओ। रात ढली, चरागाह शांत। टिंकू माँ से चिपका सोया। सांप फुसलाकर बोला, चलो धारा में तारे देखेंगे। टिंकू हिचकिचाया, माँ ने रात में मना किया। सांप मीठा झूठ बोला, तुम्हारे लिए मिठाई छिपी है। तोता मिठा चीखा, रुको टिंकू, ये फंसाने आया। गौरी दौड़ी, आंखों में चिंता, दिल में दृढ़ता। वह बोली, वादा था पहरा, छल क्यों कर रहे? सांप टेढ़ा हुआ, मैं बस साथ ले जा रहा। कौवा बोला, झूठ की गंध दूर तक फैलती है। गौरी ने तय किया, सच्चाई की परीक्षा लो। वह बोली, कल पहरा देना, टिंकू यहीं रहेगा। तोता मिट्ठू उड़ा, नेवले के बिल पर संदेश दिया। नेवला सुनकर बोला, झूठा है तो सबक दूंगा। सुबह हुई, टिंकू घास पर खेला, गौरी निहारी। सांप पहरा देने का दिखावा करके पास आंका। उसकी जीभ फड़फड़ाई, आंखें टिंकू पर टिकी रहीं। तोता फुसफुसाया, याद रखो, सच्चाई सामने खड़ी। गौरी बोली, वादा याद है, टिंकू से दूर रहो। सांप अचानक झपट पड़ा, झूठ उजागर होकर टूट गया। उसी पल नेवला दहाड़ कर आया, तेजी से भिड़ा। सच्चाई की ढाल बनी, नेवले ने सांप को काटा। सांप तड़पा, दंश उसे ही वापस महसूस हुआ। वह भागा, झाड़ियों में खो गया, झूठ टूट गया। गौरी ने टिंकू को गले लगाया, आंसू मुस्कुराए। वह बोली, सत्य हमारा सबसे मजबूत रक्षक है। तोता मिट्ठू बोला, वादे सच हों तभी भरोसा। कौवा हंसा, झूठे मुंह पर सच्चाई की चोट। नेवला बोला, एकजुट रहो, झूठ खुद भागेगा।
बच्चों, कहानी से सीख मिली, पसंद करो, सदस्य बनो। गौरी समझाई, वादे निभाओ तभी रिश्ते खिलते हैं। टिंकू बोला, माँ मैं सच बोलूंगा हमेशा। चरागाह में हंसी गूंजी, दिल हल्के हुए, दिन खिल उठा।